स्टार्ट करके दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए आवाज़ आ रही है, चुक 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 आवाज़ आ रही है। देखिए इसके अंदर छोड़ दे रेस छोड़ दे। ये देखिए ये तो खोल के चेक करने वाले हैं क्या इसके अंदर दिक्कत परेशानी है, तो बने रहिए हमारे साथ। जैसा कि हमने इसको खोला और ये देखिए टुकड़े लोहे के, ये देखिए इसकी रबड़, देखिए क्लच शू इसके देखिए ख़त्म पड़े हैं। ये देखिए इसकी बेल्ट भी कट रही है, इसकी बेल्ट भी चेंज करनी पड़ेगी। ये बीच में कहीं भी जाके बंद हो सकती है, बेल्ट वगैरह टूट सकती है। देखिए लोहे की पत्ती। देखते हैं इसका क्लच की बेल्ट डालेंगे और इसको पूरा बढ़िया तरीके से धो के और फिटिंग करते हैं दोस्तों। जैसा कि हमने इसका पूरा क्लच खोल लिया था, इसका पूरा क्लच खोलने के बाद क्या हुआ, ये देखिए हमने इसकी पुल्ली खोली तो देखिए पुल्ली दोस्तों इसकी जो है टूट चुकी है। देखिए अब इसकी पुल्ली भी हमें जो है नई डालनी पड़ेगी। देखिए पुल्ली की ऐसी हालत तो मैंने पहली बार देखी है। ये देखिए पुल्ली जो है टूट चुकी है, तो इसकी पुल्ली भी नई इंस्टॉल करेंगे और फिर मैं आपको दिखाता हूँ ये पूरा फिट करके किस तरीके से क्या होता है। और किसी दोस्तों क्लच शू भी चेंज कर रहे हैं और क्लच की बेल्ट बेंड होगी, जैन मैन डालेंगे। तो पहले फिट करते हैं, पहले पूरा धो लेते हैं, उसके बाद दिखाता हूँ मैं आपको। दोस्तों हमने क्लच की जो पूरी सफाई कर ली है बड़ी तरीके से पेट्रोल से, और हमने नई पुल्ली इंस्टॉल कर दी। लेकिन दोस्तों क्लच शू जो है पुराने ही चला रहे हैं, ये पुराने ही ओके चल जाएंगे, बिल्कुल काम बढ़िया करेंगे। हमने नट वगैरह सब टाइट कर लिए और वाइब्रेटर भी हमने तैयार कर लिया है, तो इसको फिटिंग करते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमने ये भी तैयार कर लिया है, इसकी बैंडो की बेल्ट ये दोस्तों हमने ये भी टाइट कर दिया है। और अब इसको आगे वाली चीज़ को टाइट कर लेते हैं और इसकी पुल्ली को लगाते हैं। फिर ये देखिए दोस्तों पूरा बढ़िया तरीके से पेट्रोल से धो के और इसको फिर फिटिंग कर रहे हैं। ये दोस्तों वीडियो बनाने के दो पर्पस हैं। एक तो क्या है, कस्टमर को भी पता चलना चाहिए गाड़ी में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। जैसे कस्टमर के पास क्या है गाड़ी छोड़ कर चले जाता है, तो हमें उसको प्रूफ भी देना पड़ेगा ना अगला बंदा क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है गाड़ी में। तो इससे क्या है, जब हम फिटिंग करते हैं तो पूरा कस्टमर को वीडियो वगैरह भी दिखाए थे, तो कस्टमर जो है संतुष्ट हो जाता है कि हमारी गाड़ी में जो है काम ये हो रहा है और ये चीज़ चेंज हो रही है। इससे हम भी संतुष्ट हैं, कस्टमर भी संतुष्ट है, तो इस चीज़ से फ़ायदा ही है, कोई नुकसान नहीं है। तो ये हमने जैसा कि ये लगा लिया है, अब इसको पीछे वाले पुल्ली के कटोरे को लगा देते हैं। देखिए दोस्तों, और जैसा कि दोस्तों आपको एक चीज़ दिख रही होगी इसमें, देखिए ये नट जो है पहले का टूटा हुआ है। ये देखिए नया होता तो वो चमक रहा होता, लेकिन ये देखिए इस पर मट्टी भी लगी है, तो ये पहले का टूटा हुआ है। इसको कोशिश करेंगे निकल जाएगा तो निकाल देंगे, नहीं तो फिर दोस्तों इसको ऐसे ही फिटिंग करेंगे। ये देखिए जैसे कि टाइट हो गया और इसको टाइट करते हैं। जैसा कि दोस्तों ये देखिए हमने ये अंदर से टापा भी पूरा धो लिया है पेट्रोल और पानी की मदद से। उसको फिटिंग करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों हमारा टापा जो है पूरा फिट हो गया है, मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों इसकी आवाज़ बिल्कुल देखिए एकदम क्लच से बिल्कुल साइलेंट आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों ये देखिए कुछ इस तरीके से काम हुआ है, और जो हमने काम किया आपको बताया किस तरीके से काम करना है। तो दोस्तों हमारी ऐसी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें ताकि हम आगे बढ़ सकें। धन्यवाद दोस्तों।